بسم الله الرحمن الرحيم. القرآن حياتي. The Quran is my life, the way to connect with Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil kareem, amma ba'd. Fa'a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbish rahli sadri wa yassirli amri wa halul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair wa bika nasta'inu ya fattah. Rabbi zidni 'ilma. اللهم فقهنا في الدين اللهم إني أسألك علما نافعا آمين يا رب العالمين. سورة آل عمران آية نمبر 28-32. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ فَلَيْسَ مِنَ اللَّهِ فِي شَيْءٍ إِلَّا أَنْ تَتَّقُوا مِنْهُمْ تُقَاةً وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ. آیت نمبر 28 میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، نہیں بنائے ایمان والے काफिरों को दोस्त या मददगार या औलिया ईमान वालों को छोड़कर। वह मैं यफ़ाल, और जो करेगा ऐसा तो नहीं अल्लाह से उसका कोई ताल्लुक, मगर ये कि बचाव का सामान करना हो तुम्हें उनसे किसी तरह से बचने का, और ख़बरदार करता है तुम्हें अल्लाह अपनी ज़ात से, और अल्लाह ही की तरफ सबको लौटना है। آیت نمبر 29، قل ان تخفوا ما في صدوركم او تبدوه يعلموه ويعلم ما في السماوات وما في الارض والله على كل شيء قدير. اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ فرما دیجئے، اگر تم چھپاؤ کچھ بھی جو تمہارے دلوں میں ہے یا تم ظاہر کرو، اسے جانتا ہے اسے اللہ، اور وہ جانتا ہے جو کچھ آسمانوں میں اور جو کچھ زمین میں ہے، اور اللہ ہر شے پر پوری قدرت رکھتا ہے. آیت نمبر 30، يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ وَاللَّهُ رَؤُوفٌ بِالْعِبَادِ. اس دن پا لے گی ہر نفس، اس دن یعنی قیامت کے دن، جو اس نے عمل کیا ہوگا، نیکی کا کوئی بھی عمل کیا ہوگا، وہ اس دن پا لے گی اپنے سامنے حاضر، اور جو اس نے عمل کیا ہوگا برائی کا، وہ بھی اپنے سامنے پا لے گی. چاہے
चाहेगी वो नफ्स, काश के खुद उसके बीच और उसके गुनाहों के बीच फासला होता, बहुत दूर का फासला होता। और डराता है अल्लाह तुम्हें अपनी ज़ात से, और अल्लाह बड़ा शफीक है अपने बंदों पर। आयत नंबर 31। قُلْ إِن كُنتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَّحِيمٌ। اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ فرما دیجئے، اگر ہو تم अल्लाह से मोहब्बत करते तो पैरवी करो मेरी, इत्तिबा करो मेरी। मोहब्बत करेगा तुमसे अल्लाह और माफ़ फरमा देगा तुम्हारे लिए तुम्हारे गुनाहों को, और अल्लाह मग़फ़िरत फरमाने वाला, रहम करने वाला है। आयत नंबर 32। قُلْ أَطِيعُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ। اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ فرما دیجئے، اطاعت کرو، کہاں مانو اللہ کا اور رسول کا، پھر اگر وہ سب پلٹ جائے اس بات کو ماننے سے، پھر بے شک اللہ نہیں پسند کرتا ہے ایسے کافروں کو، ایسے نافرمان لوگوں کو۔ अगली जो आयत है उसका आप ऐसा मेन ऐसा कुछ टॉपिक्स दे दूं तो शायद आपको बात समझ में आ जाए कि अल्लाह ताला ने, यानी कि ये बात भी हमें कुरान में बता दी है कि हमें जो है किससे दोस्ती करनी चाहिए और किससे दोस्ती नहीं करनी चाहिए, और किसी से दोस्ती करे तो क्या मकसद हो उसके पीछे और क्या मकसद नहीं हो। बहुत आसान तरीके से अल्लाह ने समझाया है इसमें, इंशाल्लाह देखते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين। नहीं बनाए ईमान वाले काफिरों को औलिया, दोस्त ईमान वालों के सिवा से, ईमान वालों को छोड़कर। क्या पता चला कि एक ईमान वाला काफिर को दोस्त नहीं बना सकता है, और ये अल्लाह की तरफ से मना किया गया है। अब ये देखिए कि हालांकि ये तो यहाँ पे इन शॉर्ट ये बता दिया गया है, लेकिन आगे जाकर इन डिटेल पूरा किससे दोस्ती कर सकते हो, किस हालत में कर सकते हो, किस हालत में नहीं कर सकते हो, इन डिटेल आगे टॉपिक इंशाल्लाह आने वाला है, तो वहाँ पर जो है वो इन डिटेल बात करेंगे इंशाल्लाह। अभी जो है हल्का फुल्का यहाँ पर आपको वजाहत कर दूँ मैं कि यहाँ पर आगे तो इंशाल्लाह अल्लाह ने वजह भी बताई है कि अल्लाह ताला क्यों मना कर रहे हैं कि दोस्ती मत करो। तो ये देखिए कि दोस्ती से मुराद ये है, दिली दोस्ती नहीं होनी चाहिए, इतना भी हार्ड टचिंग आपकी फ्रेंडशिप नहीं होनी चाहिए कि आपको अपना दीन जो है उनके कल्चर के आगे बुरा लगने लगे। आ रही बात समझे? इतना इन्वॉल्व मत हो जाओ काफिरों के साथ, डिसबिलीवर के साथ, कि आपको अपना दीन जो है वो बुरा लगने लगे। और अल्लाह ताला बोल रहे हैं, वमय्या फअल ज़ालिका फलैसा मिनल्लाहि मिन शय्इ। और जो भी ये करेगा, क्या करेगा, अल्लाह ने जो काम मना किए कि काफिरों को दोस्त मत बनाओ, ऐसे आप उनके साथ खाओ पियो, उठो बैठो, जॉब भी करते हैं, कुछ लोग के बॉस होते हैं मुस्लिम एम्प्लॉई हैं, उनके बॉस जो है वो डिसबिलीवर है, ये सब ठीक है, कर सकते हो, लेकिन बहुत ज़्यादा कल्बी दोस्ती नहीं होनी चाहिए, दिली दोस्ती नहीं होनी चाहिए। और जो करेगा तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि फिर नहीं अल्लाह का उससे कोई ताल्लुक। देखिए ज़रा, बहुत बड़ी बात है ये। अल्लाह ताला बोले मैं मना कर रहा हूँ ना, अभी तुम मुझसे दोस्ती करोगे, मुझसे तुम्हारा कोई ताल्लुक नहीं होगा। फिर अल्लाह ताला ने इतनी बात बता के ईमान वाले पे बात छोड़ दी, या तो तुम मुझसे ताल्लुक ज्वाइन कर लो, या तो तुम अपना कनेक्शन मुझसे कर लो, या तो जाओ फिर तुम्हें उनकी दोस्ती अच्छी लग रही तो उनसे दोस्ती करो। हाँ लेकिन इल्ला अन तत्तकू मिनहुम तुकाता, मगर ये कि बचाओ, यानी बचाव करना हो तुम्हें उससे, किसी भी तरीके से बचने का हो। अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि इल्ला, मगर एक एक्सेप्शन ये दिया गया है कि ऐसा कोई मामला पड़ जाए कि तुमको उनसे बचाव के लिए उनसे दोस्ती यारी करनी पड़े कि मैं इनसे दोस्ती करूं तो हो सकता है कि मेरा किसी भी तरीके से कोई बचाव का सामान हो जाएगा, उनके यहाँ हमको रहना पड़ रहा है या कुछ है ऐसा,
तो ठीक है, यानी ये एक्सेप्शन दिया गया है। कैसी दोस्ती हो? हल्की फुल्की दोस्ती हो, बहुत इतनी भी नहीं हो कि आप अपनी बेटियां उनको दे रहे, उनके बेटे ले रहे और उनकी बेटियां शादी करके ला रहे, इस तरीके का मामला नहीं होना चाहिए। और देखो ये आयत, ये हिस्सा, वयुहज़्ज़िरुकुमुल्लाहु नफ्सा, और अल्लाह ताला खबरदार कर रहा है, डरा रहा है तुमको अपनी जात से। इसी सूरत में दो दफा, अब बल्कि अभी हल्का फुल्का इसी रुकू में दो दफा बात आएगी। एक रुकू में एक बात दो दफा कहना, तो यानी कितना मानी रखता है वो, अपने आप में कितना वजन रखती है वो बात जो अल्लाह ताला फरमाते हैं। अल्लाह ताला तुम्हें डरा रहा है, देखो अपनी तरफ से डरा रहा है, मत करो इनसे दोस्तियां। क्यों? वह इलल्लाहिल मसीर, अल्लाह ही की तरफ लौट कर आना है। देख लो, सुन लो, मैं मना कर रहा हूँ किसी काम से तुम कर रहे हो ना, तो सोच लो फिर कि अल्लाह ताला की पकड़ बहुत जबरदस्त है। अल्लाह ताला अपने आप से, और देखिए कि कुरान में ये आयत का ये हिस्सा किसी भी काम के लिए नहीं आया है। वह यहज़िरुकुमुल्लाहु नफ्सा, कि अल्लाह अपनी जान से तुम्हें डरा रहा है, अपनी जानिब से डरा रहा है अल्लाह ताला। आया है तो किसके लिए आया है? काफिरों से दोस्ती मत करो। मस्जिद अल्लाह ताला बता रहे हैं, कुल इन तुख्फू मा फी सुदूरिकुम, आप फरमा दीजिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर तुम छुपाओ जो भी तुम्हारे दिलों में है, या तुम जाहिर करो। बहुत सिंपल सी बात है कि तुम बज़ाहिर तो तुम बोल रहे नहीं नहीं बाबा मैं दोस्तियाँ नहीं करती हूँ, ऐसा है वैसा है ये वो, जो भी क्लियरिफिकेशन आप देना चाहती हैं आप दें, लेकिन अल्लाह ताला बोल रहे हैं तुम अपने सीने में कोई बात छुपाओ या जाहिर करो। या अलम हु वाह, अल्लाह ताला उसको बहुत बेहतर तरीके से जानते हैं। और क्यों ना जाने, अल्लाह वो ज़ात है, वह आलमु माफ़ी समावाती वो माफ़ी लड़, कि जो जानता है सब कुछ जो आसमानों में और जो ज़मीन में। सोचिए ज़रा, वो रब, वो ज़ात इतनी बड़ी, छुपा जाहिर दिल की बात आपको छुपाओ नहीं छुपाओ, किसी को ज़ोर से कहो हल्के से कहो, आप अपने मन में दिमाग में जो सोचती हैं उसकी तक खबर अल्लाह सुभान व तआला को है। और ये मत भूलो, अल्लाह वाला कुल्ल शैइन क़दीर, अल्लाह हर चीज़ पर कुदरत रखते हैं, सब चीज़ पर। कि तुम किस वजह से काफिरों से दोस्ती कर रहे हो, क्या मकसद है तुम्हारा उसके पीछे दोस्ती करने का? और यकीन करिए कि इंसान जब ऐसी दोस्तियां करता है ना, उसको अपना दिन बहुत बुरा लगता है, बहुत बुरा लगता है। आपके बच्चे अगर उनके नॉन मुस्लिम फ्रेंड्स होंगे ना, अक्सर वो आके आपको बात शेयर करते हैं, उनका कितना अच्छा है, देखो ना मम्मा ये है वो है, उनके उनके त्योहारों में देखो कितना धूम धड़ाका है, अपना त्योहार लो एकदम बोरिंग सा, बस नमाज पढ़ लो, ये कर लो वो कर लो, दैट्स इट। ऐसा क्या है ना, उनके धर्म में देखो रोजा भी नहीं रखने का, और हम लोग कितना भूखे प्यासे रख के रोजा रखते, ऐसा वैसा ही बच्चे से बातें करते। तो देखिए कि जब आप अपने बच्चों को दीन नहीं सिखाएंगे ना घर में, तो बाहर से सीखेंगे, बाहर से जो सीखेंगे फिर अब मुश्किल हो जाएगा आपको अपने बच्चों को हैंडल करना। तो आयतों पे अमल कर खुद करिए, और अपने बच्चों को भी ताकीद करिए कि वो आयतों पर अमल करें इंशाल्लाह, ताकि हमारे बच्चे हमारे लिए सदकाए जारिया बने इंशाल्लाह। आगे ये बताया जा रहा है, यौम तजिदु, यौम यानी उस दिन, कौन सा दिन? ये कयामत का दिन है। कयामत के दिन की बात करके अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि देखो कयामत के दिन क्या होगा, कुल्लु नफ्सि मा अमिलत मिन खैरि मुहदरा, के उस दिन पा लेगी हर नफ्स जो उसने अमल की है नेकी का, अपने सामने पा लेगी। यह इस आयत का मकसद क्या है आने का, कि अल्लाह की आयतों पर आप अमल करती हैं तो गोया कि आप नेकी का काम कर रही हैं। अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि क्यों परेशान हो रहे हैं, अल्लाह ताला हर चीज़ पर कुदरत रखते हैं, जो भी तुम नेकी करोगे ना वो तुम्हारे सामने आकर रहेगी। अल्लाह ताला ऐसा नहीं कि किधर छुपा देंगे, हाँ लेकिन आखिरत में वो नेकी देखने के लिए दुनिया में तुमको छुपाना पड़ेगा। नेकिया करके बोलते ना, एक वो हम बचपन से एक बात सुनते चले आ रहे थे, नेकी कर दरिये में डाल लिए, लेकिन ये बात अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के कलाम को पढ़ने के बाद समझ में आई, व्हाट इज दिस नेकी कर दरिया में डाल, इसका मतलब ये होता है कि नेकी करके भूल जाओ, बिल्कुल याद मत रखो। क्यों? जब नेकी करके हम याद रखते हैं ना, तो हमारा नफ्स मोटा हो जाता है। नफ्स मोटा हो जाता है मतलब क्या है, तकब्बुर आ जाता है, ओहो मैंने ये करी वो करी, आहा मैं तो बड़ी नेक बाबा, बाकी लोग तो कुछ भी नहीं करते, मैं तो सब करते रहते। ये सोच इंसान के अंदर तकब्बुर पैदा करती है, उसका नफ्स मोटा होने लगता है। तो ये है नेकी कर दरिया में डाल,
दरिया में गई भी चीज़ें आपको ढूंढना इम्पॉसिबल हो जाता है, इम्पॉसिबल। उसी तरीके से आप नेकी करके भूल जाइए, भूल जाइए। हाँ, उसके साथ साथ अल्लाह ताला ये भी बोल रहे, वमा अमिलत मिन सू, खैर का अपोजिट क्या मिला यहाँ पे, सू, नेकी का अपोजिट जो यहाँ पे बुराइयाँ। और जो भी अमल करेगा बुरा उसको भी देख लेगा। और आपको पता है कि अल्लाह ताला बता रहे हैं, तवद्दु लौ अन्न बैनहा व बैनहु अमदम बईदा, जिन लोगों ने बुरे अमल किए हैं दुनिया में, एक जिंदगी मिली थी उसको नेकी के साथ गुजारना था, नहीं गुजारे। अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि जिन लोगों ने नेकी कमाए ना दुनिया में, आखिरत में कयामत के दिन जब वो अपनी बुराइयों को, अपने गुनाहों को अपने सामने पा लेंगे, तो तवद्दा, तो वो जान, वो चाहेगी वो जान, लव अन्ना बैनहा, काश के उसके दरमियान, यानी उस जान के दरमियान, उस शख्स के दरमियान और उस गुनाह के दरमियान, उसके बीच में एक फासला हो जाए, बहुत दूर का फासला हो जाए। ये हसरत है। तो ये बताइए, ये उनकी ये विशेष ये हसरत वहां पे पूरी हो सकती है क्या? नो, नहीं होगी। अल्लाह ताला बोल रहे, ये हसरत जो तुम वहां पे कर रहे हो ना, इसको तुमको अपनी जीते जी लाइफ में इसको अप्लाई करो। किस तरीके से? दुनिया में रहकर तुम गुनाहों से दूरी बना के रखो, ताकि ये कयामत के दिन तुम्हारे पास भी ना भटके। और जो लोग दुनिया में खैर का काम नहीं करते, नेकी का काम नहीं करते, दुनिया में दूर दूर रहते नेकी से खैर से, कयामत के दिन भी वो नेकी खैर उनसे दूर रहेगी। बुराइयों से, गुनाहों से दूर रहोगे यहाँ पर तो खैर के काम करोगे, और आखिरत के दिन वो खैर तुम्हारे सामने आ जाएगी। देखिए वापस ये बात आ गई, वयुहज़िरुकुम अल्लाहु नफ्सह, और डराता है तुमको अल्लाह अपनी ज़ात से, डर जाओ। क्या पता चला? असल चीज इंसान के लिए है अल्लाह का डर। ये बहुत बड़ी नियामत है, असल चीज ये मांगने की है। अल्हम्दुलिल्लाह कि हमें जो है वो हिदायत मांगने आ गई, अल्हम्दुलिल्लाह। अगली चीज आप क्या मांगोगे अल्लाह से? अल्लाह अपना खौफ मेरे अंदर पैदा करते, अल्लाह अपना डर मेरे अंदर पैदा करते। एक अल्लाह का खौफ है, और देखिए किसके बाद आई है, वो बुराई के बाद आई है, जो लोग बुरे अमल करेंगे। तो क्या पता चला कि जो इंसान अल्लाह का खौफ, अल्लाह का डर अपने अंदर रखता है, तो अल्लाह ताला उसे जो है वो बुराइयों से बचा के रखते हैं दुनिया में, फिर वो खैर की तरफ जाता है। डेफिनेटली ना, दो ही चीजें, एक खैर है, एक शर है, और एक खैर है, एक नेकी का काम है, एक बुरा काम है। जब इंसान बुराई की तरफ नहीं जाएगा तो ऑटोमेटिकली नेकी का काम करेगा ना, कौन करेगा? जिसके अंदर अल्लाह का डर होगा। और अल्लाह ताला बोल रहे हैं, ठीक है मैं अपने आप से तुमको डरा रहा हूँ, अल्लाह रऊफ़ बिल इबाद, अल्लाह ताला वाकई बहुत शफ़क़त करता है अपने बंदों पर। अल्लाह की इस शफ़क़त को अपने ज़रा महसूस करके देखिए, अल्लाह तेरा एहसान है कि तूने अपना डर पैदा किया मेरे अंदर। मांगिए अल्लाह तेरी खशियत अता कर, तेरी रहबानियत अता कर, अल्लाह तेरा डर मेरे अंदर पैदा कर। बहुत खूबसूरत बात है। और फिर उसके बाद देखिए कि अगली आयत, बहुत पूरे कुरान में ऐसी आयतें आपको कहीं नहीं मिलेंगी, इतनी खूबसूरत बात। अगर कोई इंसान आपके सामने ये दावा करता है कि आई लव अल्लाह, मैं अल्लाह से बहुत मोहब्बत करती हूँ, तो अल्लाह ताला ने कहा ठीक है ना, तुम मुझसे मोहब्बत करते हो, इसको चेक कैसे आप कर सकते हो? एक मियार अल्लाह ताला ने यहाँ पे दे दिया है कि तुम्हें अल्लाह से मोहब्बत है तो तुम जाहिर करके दिखाओ। किस तरीके से? قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي, ये है बस, खत्म बात। आप फरमा दीजिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो, इसका सबूत दो, कैसे? मुझे फॉलो करके। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करके हम अल्लाह की मोहब्बत को जाहिर कर सकते हैं। बहुत खूबसूरत लगती है आयतें, बहुत ही ज्यादा। होगा क्या, कोई ये बोले ओ छोड़ो ना, कोई कुरान में चीज है तो चलो हम उसको कर लेते हैं। कुछ लोग होते हैं ना, ओहो अरे अरे सुन्नत है ना, चलता है यार, छोड़ देना इसको, नहीं भी करे तो चलता है। नो, सुन्नत आपको फर्ज के लेवल पे करना है अगर आप अल्लाह की मोहब्बत का दावा करती हैं। अल्लाह खुद कह रहे हैं, तुम्हें मुझसे मोहब्बत है, मेरे रसूल को फॉलो करो।
अल्लाह अकबर। और आज कितने मुसलमान ऐसे हैं जो इसी चीज से पीछे हटते हुए दिखते हैं। तो क्या पता चला? आज के मुसलमानों के अंदर से अल्लाह की मोहब्बत चली गई है, इसी वजह से उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को छोड़ रखा है। अगर वाकई उनको अल्लाह से मोहब्बत होती ना, तो वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही सही सुन्नत पर अमल करते। सही सही, कोई सोचे क्या फायदा सुन्नत पे अमल करके? ये फायदा है तुम्हें, युहिब्बुकुमुल्लाहु, नंबर वन, अल्लाह भी तुमसे मोहब्बत करेगा, नंबर टू, वयगफिर लकुम ज़ुनूबकुम, और माफ कर देगा तुम्हारे गुनाहों को। और क्या चाहिए इंसान को बताइए जरा? जीते जी अल्लाह उसके गुनाहों को माफ कर देंगे, और गुनाहों को साफ करने का जो एक सोर्स है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा। आप जितना ज्यादा हदीस और सुन्नत पर अमल करेंगी, उतना ही ज्यादा अल्लाह ताला आपके माजी के गुनाहों को माफ कर देंगे। सुभानअल्लाहि व बिहम्दिही, कितनी खूबसूरत बातें देखिए। और क्यों अल्लाह ताला माफ करेंगे? क्योंकि वो अल्लाह गफूर रहीम, अल्लाह ही तो वो जात है जो माफ करती है और बड़ा रहम करती है। इस आयत को आम करिए, याद रखिए सूरह आले इमरान की आयत नंबर 31 और 32 भी ले लीजिए साथ में, कि ये देखो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अपनी उम्मत से ये बोल रहे हैं, और आज उनकी उम्मत कहाँ फिरे जा रही है। बहुत अफसोस होता है, यकीन करिए लोगों को देखकर बहुत ज्यादा अफसोस होता है। कुछ लोग बोलते चलो चलो ठीक है, कुरान में है, ये फर्ज है, फर्ज के लेवल पे चलो कर लेते हैं, सुन्नत तो छोड़ देंगे। नहीं, अल्लाह ताला बोल रहे नहीं, तुम्हें सुन्नत को भी फर्ज के लेवल पे करना है। क्यों? क्योंकि उसका ताल्लुक अल्लाह की मोहब्बत से जुड़ा हुआ है। मांगिए अल्लाह की मोहब्बत मांगिए, और अल्लाह की मोहब्बत की जाहिरी सूरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आप कितना फॉलो करती हैं, और अल्लाह की मोहब्बत की जाहिरी सूरत एक ही है कि आपके अंदर अल्लाह का डर किस कदर है। पीछे ही आयत गई, ज्यादा दूर नहीं है, पिछली आयत थी, आयत नंबर 30। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला बोल रहे हैं, कुल अतिउल्लाह वर रसूल, और इसके साथ साथ आप ये भी फरमा दें कि इताअत करो, कहां मानो, अल्लाह का और रसूल का, और रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। देखिए हुक्म है ये, कुल क्या होता है, कुल ऑर्डर, قال يقول قل لا تقل, ऑर्डर है ये ऑर्डर है, मतलब फर्ज के लेवल पे है और अल्लाह ताला हुक्म दे रहे, इट्स नॉट ए ऑप्शनल, आपको चॉइस नहीं दी गई है। ठीक है मानने का तो मान लो, छोड़ने का तो छोड़ दो, नो, इट्स नॉट ए ऑप्शनल, इट्स ए कंपल्सरी। ठीक है, इट्स ए कॉमन मैसेज, अल्लाह ताला बोल रहे हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि आप बोल दीजिए कि तुम अल्लाह का कहना मानो और रसूल का कहना मानो। देखिए कितनी खूबसूरत बात है, आपको दुनिया में ज्यादा लोगों को फॉलो करने का ही नहीं है, बस एक अल्लाह को और उसके रसूल को फॉलो कर लो। कैसे फॉलो करेंगे? अल्लाह को फॉलो करना है तो आपको कुरान समझना पड़ेगा, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फॉलो करना है तो आपको सुन्नत समझनी पड़ेगी, हदीसें समझनी पड़ेगी, बस खत्म। कोई लंबा चौड़ा आपको लिस्ट नहीं दिया अल्लाह ने, आपका काम है 31 और 32 आयत आप पहुंचा दीजिए किसी को, फिर अल्लाह ताला बोले फइन तवल्लो फइन अल्लाह ला युहिब्बुल काफिरीन, खत्म बात। फिर अगर पलट जाए, वो सब पलट जाए, कौन, जिनको आप पैगाम दे रहे हैं, फिर बेशक अल्लाह ऐसे पलटने वाले काफिरों को पसंद करता। देखिए यहाँ पर किसको काफिर कहा जा रहा है, आप ही बताइए, कोई हिंदू है जो अल्लाह और रसूल को फॉलो करेगा? मुसलमान जो मानता है अल्लाह रसूल को वही फॉलो करेगा ना। अब इतना यहाँ देखिए कि काफिर अल्लाह ताला किसको बोल रहे हैं यहाँ पे, नाफरमान अल्लाह ताला किसको बोल रहे हैं, जो किताब और सुन्नत पर अमल नहीं करता है वो अल्लाह की नजर में काफिर है, इनकारी है, नाफरमान है। अल्लाहुम्मा ला तजअलना मिनहुम, दुआ करिए अल्लाह से कि अल्लाह ऐसे लोगों में शामिल नहीं करना, अल्लाह तू ऐसे लोगों में शामिल कर जो तेरे इत्तिबा करते हैं, अल्लाह तू तेरे रसूल के हुक्म को मानने वाला बना दे, मुझे आशिकाने रसूल नहीं इत्तिबाए रसूल बना दे। आज के मुसलमानों को ये दो चीज़ें समझ ही नहीं आती कि दोनों में जमीन आसमान का फर्क है। आशिकाने रसूल सिर्फ कौली मोहब्बत,
अल्लाह ताला बोलते हैं मुझे बोल वचन वाला मोहब्बत नहीं चाहिए, सिर्फ मुँह से हाँ हम आशिकाने रसूल हैं, हम तो नबी के प्यारे हैं, नबी के दुलारे हैं, और एकदम बस इस तरीके का अल्लाह ताला बोलते नहीं मुझे ऐसी मोहब्बत की ज़रूरत नहीं है। ये जो इस तरीके की मोहब्बत को मैं भी इल्ला माशाल्लाह कि अल्लाह ताला कयामत के दिन में ऐसे लोगों की मोहब्बत दे मारेंगे उनके मुँह पर। अल्लाह ताला बोल रहे कुरान में कहीं पर भी आशिकाने रसूल नहीं आया है, इत्तिबाए रसूल ज़रूर आपको बहुत मिलेगा पूरे कुरान में, सिर्फ इत्तिबाए रसूल यही देख लीजिए दो दफा आ चुका है कि मेरा कहा मानो मेरा कहा मानो। और देखिए ये जो है ना इत्तियात अतीउ अल्लाह व रसूल, अतीउ इत्तिबा करना, इत्तिबा के लिए और भी अल्फाज आए हैं, लेकिन ये कैसे इत्तिबा करना, खुशी खुशी बिल्कुल खुशी खुशी, तौअन तो वाव और आइन इसका रूट है इसका मादा है, खुशी खुशी कहा मानो अल्लाह का और उसका रसूल का। तो क्या पता चला, दीन का काम दीन के अमल को रोते धोते मत करिए, बाखुशी करिए। और आप यकीन करिए कि आप जब खुशी खुशी दीन पर अमल करेंगे अल्लाह और उसके रसूल का कहना मानेंगे ना, ज़िंदगी बहुत खुशगवार हो जाएगी आपकी, खुशियों से अल्लाह ताला इतनी खुशियाँ आपकी ज़िंदगी में देंगे कि आपको समेटना मुश्किल हो जाएगा। लोगों को समझ ही नहीं आएगा इसको क्या हो गया, इतना क्यों अपनी लाइफ में खुश है, उनको क्या पता चल रहा है कि आपको अल्लाह ताला ने कौन सा खजाना दे दिया अपनी किताब की वजह से, अल्लाह ताला ने कौन सी ऐसी नियामत आपको अपनी किताब के जरिए दे दी। लोगों को नहीं समझ आता है, वो हमें समझ आता है अल्हम्दुलिल्लाह। एक पीस, एक सकून, एक इत्मीनान अल्लाह ताला आपकी जिंदगी में भर देंगे। बस अतीउल्लाह व रसूल को अपनी जिंदगी में ला कर देखिए इंशाल्लाह। बस ये और ये ना ये दो आयतों को कम से कम लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करिए ताकि इंशाल्लाह आपको भी, ये देखिए जितना भी कुल वाली आयतें आती है ना ये पहुंचाने का काम आपको मुझे करना है, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद हर एक उनकी उम्मत का हर एक फर्द जो है दाई दीन है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो काम छोड़ कर गए वो उनको करना है। तो इंशाल्लाह अभी अहद करिए अल्लाह तेरी आयतों को दूसरों तक पहुँचाने वाला बना। अल्लाह मैं तेरी रहमत की उम्मीदवार हूँ, फिर मुझे एक लम्हे के लिए भी मेरे नफ्स के हवाले न कर और मेरे सब हालात संवार दे, क्योंकि तेरे सिवा कोई माबूद नहीं है। अल्लाह मैं तुझसे नफे बख्श इल्म, पाकीज़ा रिज़्क़ और कबूल होने वाले अमल का सवाल करती हूँ। अल्लाह मुझे फ़ायदा दे उसके साथ जो तूने मुझे सिखाया है और मुझे सिखा जो मेरे लिए फ़ायदेमंद हो और मेरे इल्म में इजाफा फरमा दे, आमीन। अल्लाह मेरे गुनाहों को बख्श दे, मेरे घर में वुसअत फरमा और मेरे रिज्क में बरकत अता फरमा। अल्लाह मुझ पर मेरे बुढ़ापे के करीब और मेरे उम्र के खात्मे तक अपना रिज्क कुशादा कर रखना। अल्लाह मेरी किफ़ायत को अपने हलाल के साथ अपने हराम से बचा और मुझे अपने फजल से अपने सिवा हर किसी से बेनियाज कर दे, आमीन या रब्बी। अल्लाह जो रिस्क तूने मुझे अता किया है उसमें मुझे इनायत और बरकत अता करना और मुझे हर गायब होने वाली चीज़ का बदला भलाई के साथ अता करना, आमीन या रब्बल आलमीन। अल्लाह कोई काम आसान नहीं मगर जिसे तू आसान कर दे, और जब तू चाहता है मुश्किल को आसान कर देता है। तो अल्लाह इन दुआओं के साथ मैं तुझसे दुआ करती हूँ कि तेरी किताब को समझना हम पर आसान कर दे, तेरी किताब को समझकर उस पर अमल करना हमारे लिए आसान कर दे इंशाअल्लाह, आमीन या रब्बल आलमीन। सुभानल्लाहि व बिहमदिही, सुभानकल्लाहुम्मा व बिहमदिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। रब्बना आतीना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार।
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم امين يا رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته।